हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस नॉलेजफुल फैक्ट्स की दुनिया में। दोस्तों, क्या आप जानते हो कि एक ऐसे भी व्यक्ति थे जिसे 68 वर्षों तक हिचकी नॉन स्टॉप रही थी। और क्या आपको पता है कि कैंची की खोज आखिर किसने किया था? आज आप ऐसे ऐसे गजब के फैक्ट्स जानेंगे जिसे सुनने के बाद आप एक ही चीज़ कहोगे, इट्स अमेजिंग यार। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 21, क्या आप जानते हो कि वोट पर टॉयलेट सीट से 60 गुना ज़्यादा कीटाणु होते हैं? फैक्ट नंबर 20, हर सेकेंड 100 बार आसमानी बिजली धरती पर गिरती है। मतलब जब तक आप यह वीडियो देख रहे हो तब तक 1000 से भी ज़्यादा बिजली गिर चुकी होंगी। फैक्ट नंबर 19, 1386 ईस्वी में फ्रांस में लोगों द्वारा एक सुअर को एक बच्चे के कत्ल के दोष में फांसी पर लटका दिया गया था। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। फैक्ट नंबर 18, एक औसतन लेड की पेंसिल से अगर एक लाइन खींची जाए तो वह 35 किलोमीटर लंबी होगी, जिससे 50,000 शब्द लिखे जा सकते हैं। फैक्ट नंबर 17, गुदगुदी प्राचीन चीन में सजा देने का एक तरीका था क्योंकि इसके कोई निशान नहीं छूटते थे। फैक्ट नंबर 16, यदि आपको लगता है कि कोई आपको गलत नंबर दे रहा है तो इसे जांचने के लिए उन्हें इसके कुछ अंक बदलकर पढ़कर सुना दीजिए, और अगर वो आपको सही नहीं करते हैं तो समझ लीजिए कि दिया गया नंबर गलत है। फैक्ट नंबर 15, अंटार्कटिक ग्लेशियर की 3% बर्फ समुद्री पक्षियों के पेशाब से बनी हुई है। फैक्ट नंबर 14, ज्यादातर विज्ञापनों में घड़ी पर 10:10 का समय दिखाया जाता है। फैक्ट नंबर 13, मटर के दाने बारूद बनाने के लिए उपयोग किए जाते हैं। फैक्ट नंबर 12, सारे महाद्वीपों के नाम अंग्रेजी के जिस अक्षर से शुरू होते हैं उससे ही खत्म होते हैं। खुद ही देख लीजिए, जैसे कि एशिया ए से स्टार्ट होकर ए पर समाप्त होता है, अफ्रीका ए से स्टार्ट होकर ए पर समाप्त होता है, ऑस्ट्रेलिया ए से स्टार्ट होकर ए पर समाप्त होता है, अमेरिका ए से स्टार्ट होकर ए से स्टार्ट होता है, नॉर्थ और साउथ को छोड़ के बाकी यूरोप ई से स्टार्ट होकर ई पर अंत होता है। फैक्ट नंबर 11, अगर आप एक पूरी साग खाना शुरू करते हैं तो जितनी कैलोरी इससे मिलेगी उससे से ज्यादा कैलोरी इसे खाने में खपत हो जाएगी। फैक्ट नंबर 10, अमेरिका की एक चर्च नेब्रास्का में डकार मारना या फिर छींकना कानून के विरुद्ध है। फैक्ट नंबर 9, डोनाल्ड डक की कॉमिक्स फिनलैंड में बैन कर दी गई थी क्योंकि उसने कोई पैंट नहीं पहनी थी। फैक्ट नंबर 8, गिनीज बुक जिसमें विश्व रिकॉर्ड दर्ज होते हैं अक्सर पुस्तकालयों से चोरी हो जाती है। फैक्ट नंबर 7, संयुक्त राष्ट्र की 6 आधिकारिक भाषाएं हैं, इंग्लिश, फ्रेंच, अरबी, चीनी, रूसी और स्पेनिश। इसमें हिंदी नहीं है। फैक्ट नंबर 6, कोका कोला का रंग हरा होगा अगर उसमें रंग देने वाला पदार्थ न मिलाया जाए। फैक्ट नंबर 5, शहद एक इकलौता ऐसा खाद्य पदार्थ है जो कि हजारों साल तक खराब नहीं होता है। मिस्र के पिरामिडों में फैरो बादशाह की कब्र में पाया गया शहद जब खोजी वैज्ञानिकों द्वारा चखा गया तब भी वह उतना ही स्वादिष्ट था, बस उसे थोड़ा गर्म करने की जरूरत थी। फैक्ट नंबर 4, वर्तमान युग की 7 अरब आबादी सदी के अंत तक 20 अरब तक पहुंच जाएगी। फैक्ट नंबर 3, जब आप जाग रहे होते हैं तब आपका दिमाग 10 से 30 वाट तक की बिजली ऊर्जा छोड़ता है, जो कि एक बिजली के बल्ब को भी चला सकती है। सोचिए आपका दिमाग कितना पावरफुल है। फैक्ट नंबर 2, क्या आप जानते हो लियोनार्डो दा विंची ऐसे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने सर्वप्रथम कैंची की खोज की थी। आखिरी फैक्ट को जानने से पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस रेड वाले बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। फैक्ट नंबर 1 और आखिरी, चार्ल्स ओसबॉर्न का जन्म 1894 में व मृत्यु 1991 में हुई थी। चार्ल्स ओसबॉर्न को 1922 से लेकर 5 जून 1990 तक हिचकी लगभग 68 वर्षों तक नॉन स्टॉप रही थी। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार यह अब तक की दर्ज की गई हिचकी की सबसे लंबी लड़ाई है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बस इतना ही, मिलेंगे ऐसे ही अगले रोचक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।